अस्सलामुअलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बनाऊंगी मैकडॉनल्ड स्टाइल में पैटी बर्गर। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं। बराबर में ये जो बेल का आइकॉन है, इसको दबाने से आपको मेरी रेसिपी फ्री में देखने को मिलेगी। पैटी बर्गर बनाने के लिए मैंने 2 ब्रेस्ट के पीस लिए हैं, जिसको मैंने चॉपर में डालकर चॉप कर लिया। 1 कप मैदे का लिया, 5-6 पीस मैंने बंद गोभी के लिए हैं, 1 प्याज लिया चॉप कर लिया, उसको मैंने 8-10 हरी मिर्चों को चॉप कर लिया। नमक, काली मिर्च हस्बे जायका डालूंगी, 2 चुटकी मीठा सोडा, इमली की चटनी, केचप, मायोनीज, बर्गर लूंगी, ऑयल फ्राई करने के लिए लूंगी। सबसे पहले हम चिकन में मसाले मिक्स करेंगे। चॉप किया हुआ प्याज डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे, 2 काली मिर्च के चम्मच डालेंगे, 1 नमक की चम्मच डालेंगे। अब हम इसको मिक्स करेंगे। पैटी का मेज़ा हमारा तैयार हो गया। अब हम इसमें चॉप की हुई ब्रेड डालेंगे। मैंने ब्रेड के 3 पीस लिए थे, जो मैंने चॉपर में डालकर चॉप कर लिए थे। चॉप की हुई ब्रेड आपने एंड में डालनी है, शुरू में नहीं डालनी। कुछ लोग ब्रेड शुरू में डाल लेते हैं, उससे पैटी ख़राब हो जाती है, इसलिए मैंने आपको ब्रेड का एंड पे बताया है। चिकन पैटी तैयार करूंगी। पहले आप इसको गोल कर लें, फिर इस तरह प्रेस करके इसको फैला लें। ये देखिए गोल शेप बन गई है। चिकन पैटी हमारी तैयार हो गई है। हम इसको अब फ्रीज़र में 2 घंटे के लिए लगाएंगे, ताकि ये फ्रीज हो जाए। 2 घंटे हो गए हैं, पैटी हमारी फ्रीज हो गई है। तो अब मैं पैटी के लिए मैदे की पेस्ट तैयार करूंगी। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें और इसको मिक्स करें। दो चुटकी अब हम इसमें नमक डालेंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लें। पेस्ट हमारी तैयार हो गई है। अब हम कढ़ाई के नीचे चूल्हा जलाकर ऑयल डालेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया। अब हम मैदे की पेस्ट में टिक्की को डिप करके ऑयल में डाल देंगे। हल्का हल्का चमचे से हिलाते रहें, ताकि ये टिक्कियाँ नीचे से लगे नहीं। पैटी हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसको निकाल लें। माशाल्लाह बड़ा प्यारा कलर हो गया। अब मैं बर्गर तैयार करूंगी। ले जी, मज़ेदार पैटी बर्गर तैयार है।